मैकेनिक दोस्तों, ये वही गाड़ी है जिसकी करंट की वीडियो बनाई थी मैंने कि एक मैकेनिक ने इसका इंजन बांधा था। लेकिन गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद इंजन में से आवाज जब हमने महसूस की तो मैकेनिक मेरे पास ही था। उसको बोला मैंने, इंजन खोलो इसका दोबारा से। मेरे पास ही उस मैकेनिक ने इसका इंजन ओपन किया और इंजन भी मैंने उस तरीके से ओपन कराया है ताकि ज्यादा वक्त ना लगे। तो इसमें जो आवाज थी मैं आपको दिखा देता हूँ। इंजन कंप्लीटली बांधा था उसने स्टड खोल करके। हमने वहीं के वहीं चैम्बर खुलवा लिया है बंधा बंधा। तो मैं दिखाता हूँ किस चीज की इसमें आवाज थी। ऐसी गलती आप कभी मत करना जब भी इंजन बांधो। पहली बात तो ये पत्ती आप चेक कर ले जब भी एक्सल का इंजन बांधे। ये पत्ती अगर यहाँ से कटी हुई है तो इसमें वेल्डिंग भराने के बाद आप इसको ठीक करा ले। और जो इसने इंजन बांधा था भाई ने, तो इसके किक का टाइमिंग आउट था। ये दोस्तों अच्छे मैकेनिक का काम नहीं होता है अगर वो इंजन बांध रहा है कि वो टाइमिंग को चेक ना करे। दोस्तों अगर आप इंजन बांध रहे हो कोई सी भी गाड़ी हो तो उसके किक का टाइमिंग या हर चीज आपको चेक करनी है। जब इंजन मैकेनिक दोबारा खोलता है तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, यानी बहुत ज्यादा जोर पड़ता है इंजन खोलने में दोबारा से। तो इसका टाइमिंग जो होना चाहिए यहाँ होना चाहिए, जहां मैं भी आपको दिखा रहा हूं यहाँ पर इसका टाइमिंग होना चाहिए दोस्तों। तो ऐसी गलती कभी ना करें। ये छोटी छोटी गलती हमारा पूरा दिन बेकार कर देती है और हमारा मूड खराब इतना हो जाता है दोस्तों। मैकेनिक का इतना मूड खराब हो जाता है जो दोबारा से इंजन खोलना पड़ता है कि मन ये करता है इस काम को छोड़ ही देते हैं यार। तो ऐसी गलती दोस्तों दोबारा ना करें। अगर आप एक मैकेनिक हो, इंजन आप उस तरीके से बांधे कि जब आप इंजन बांध रहे हो हर बेरिंग, हर किक शाफ्ट वगैरह सारी चीजें आप उसकी कोई पत्ती भी अगर उसमें लगी हुई है उसको चेक करें। उस पे कोई निशान तो नहीं है, उसका कोई बोल्ट तो लूज नहीं है। अगर आप ऐसा करोगे तो मैं यकीन दिलाता हूं आपको दोबारा कभी इंजन खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी एक इंजन को दोबारा खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थैंक यू।